जिसका घुटना जाम है उसको कैसे खोलें। जो आपकी कटोरी है पटेला, दोनों साइड से ऐसे ऐसे 3-4 बार कीजिए। उसके बाद ऐसे उंगली से क्लॉकवाइज पटेला के साथ में। ये भी 3-4 बार कीजिए। उसके बाद ये घिसाई, फिर इस तरफ से, फिर ये रबिंग हल्के हाथों से बिल्कुल। इससे जो घुटना जाम है वो ठीक हो